अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाई। उम्मीद करते हैं देखने वाले जहाँ भी रहे खुश रहे, आबाद रहे, हंसते रहे और मुस्कुराते रहे। तो इसी खुशी के साथ जो आज का व्लॉग है वो करते हैं शुरू। आज हम बना रहे हैं राइस। तो अभी मैं चूल्हे से झाड़ू लगा लेती हूँ, उसके बाद हम जो चावल की रेसिपी है वो आपसे शेयर करेंगे। पहले मैं यहाँ से झाड़ू लगा लूँ। हवा है यहाँ पे, जैसे की तरफ पीछे जो वो आ रहा है। अभी जो मैं उठा रही हूँ यहाँ से मसाला, ये जो हमारा पड़ा है मसाला, 2 यहाँ से मैंने टमाटर उठाने हैं, अच्छे वाले 2 टमाटर। उसके बाद यहाँ पर जो हमारे प्याज है, यहाँ से 2 जो है बड़े प्याज उठाने हैं, 1 और ये हो गया 2। बाकी मिर्चें वगैरह वो बाद में काटेंगे। अभी चाकू उठा लेती हूँ। अभी हम काट रहे हैं प्याज राइस के लिए। मैंने जो है ये मसाला भी काट लिया और अभी मैं आलू काट रही हूँ इसके लिए। ये देखिए प्याज भी काट लिया। टमाटर जो है वो अभी मैं नहीं काटूँगी, क्योंकि जब हम बनाएंगे तब काटूँगी, ऐसे ख़राब हो जाएंगे। तो फिर अभी मैं आलू काटती हूँ। वहाँ पे जो है चावल और सही हो रहा है कि कितने आज बनाने हैं। और ये लास्ट आलू है, अभी मैं इसको काट देती हूँ। मुझे अभी आग जला रहे हैं, ये देखें जी। ये पड़ा था लेकिन इसके अंदर हमने और भी डाल दिए है, और अभी इसके अंदर डाल के उधर डालेंगे ताकि अंदाज़ा हो जाए कि कितना घी डालना है। इसको गर्म करके फिर डाल देते हैं। ऊपर चढ़ा दिया हमने यहाँ पे चूल्हे के ऊपर, और घी भी इसके अंदर माशाल्लाह से डाल दिया है। घी जो अभी गर्म हो रहा है। उसके बाद हमने आलू काट लिए, आलू डालेंगे, मसाला डालेंगे। हो चुका है, अभी डाल रहे प्याज और मिर्ची इसके अंदर। ये देखिए टमाटर। अभी आपको मैं दिखाती हूँ।
जो है हवा चल रही है यहाँ पर, आंधी का थोड़ा मौसम बना हुआ है, बादल भी हैं। ये देखिए इस तरफ से बारिश भी हुई है, जहाँ यहाँ बारिश आती है। राइस के अंदर सॉरी प्याज के अंदर जो अभी नमक डालेंगे हम, डाल भी दिया। बाकी सामान जो है ये पड़ा है। मिर्ची भी इसके अंदर डाल दिए, माशाल्लाह से अभी ये बन गई है। मसाला जो है वो बन गया। अभी इसके अंदर आलू डालेंगे, उसके बाद जो जब आलू गल जाएंगे उसके बाद फिर राइस डालेंगे। डाल दिए और अब टमाटर डाल रहे हैं। ये भी हो गया। यहाँ पर जो है हमारा अचार जो है वो पड़ा हुआ है। ये देखिए अभी हमने धो लिए ये, और अभी जो है यहाँ पर आलू जो है भी नहीं गले। ये देखें पानी इसके अंदर है।